ड्रिंक लेके आई हूँ जो ना सिर्फ सर्दियों में आपके ब्रेन को एनर्जी देता है बल्कि जो ओल्ड एज के लोग हैं उनके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद और उनको ताकत देने वाला ड्रिंक है। मैं आज ऐसा ड्रिंक आपसे शेयर करने लगी हूँ जिससे जैसे कि आजकल मौसम चेंज हो रहा है और सर्दियाँ आ रही है तो उसमें हर इंसान को खांसी बलगम इसकी शिकायत हो जाती है। तो आज से ये ड्रिंक बनाएं और खाऊं खाऊं खांसी जो है ना वो हमेशा के लिए ख़त्म कर दें। चले आए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले तो हमने ले लेना है गुड़। गुड़ अपने हस्बे जायका लेना है। 1/4 चम्मच हल्दी, एक टुकड़ा अदरक का, 6 से 7 अदद काली मिर्चें, कुटा हुआ धनिया, साबित धनिया, एक टुकड़ा दालचीनी और 7 से 8 अदद लौंग। और इसके अलावा हमने हल्दी भी सब्ज़ इलायची भी आप ले सकते हैं। अब हमने सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले हमने अदरक का टुकड़ा लेना है और उसे अच्छी तरह से कूट लेना है। अदरक को हमने अच्छी तरह से कूट लेना है और कूटने के बाद अब इसके अंदर हमने ऐड कर देना है कुटा हुआ साबित धनिया, काली मिर्चें 7 से 8 अदद, लौंग 6 से 7 अदद, दालचीनी 1 या 2 टुकड़े आपने ले लेने हैं। अब इन चीज़ों को अच्छी तरह से हमने कूट लेना है। हमने इसको दरदरा सा कूटना है, मोटा मोटा सा कूटना है, बिल्कुल पेस्ट की फॉर्म में नहीं बनाना। हमने इनको अच्छी तरह से कूट लेना है। इन तमाम इंग्रेडिएंट्स के बहुत सारे फ़ायदे हैं जो मैं इस वीडियो में साथ साथ आपके साथ शेयर करती जाऊंगी। आपने ये ड्रिंक ना सिर्फ आपके गले की जो सूजिश है उसको ख़त्म करता है बल्कि सर्दियों में आपको एक ताज़गी बख्शता है और आपको सेहत देता है। ख़ास तौर पर जो ज़्यादा उम्र के लोग हैं उनके लिए ये ड्रिंक बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। आपने सबसे पहले ले लेना है जी तकरीबन 1.5 गिलास पानी। हमने पानी को चूल्हे पे चढ़ा देना है, तेज़ आंच हमने कर लेनी है और 1/4 चम्मच हमने यहाँ पर हल्दी का डालना है। हल्दी जो होती है एंटीऑक्सीडेंट होती है, ये जो सूजिश और जो जिस्म में कोई इन्फेक्शन होता है उसको ख़त्म करने के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। हल्दी के साथ साथ हम बाकी की तमाम जो हमने इंग्रेडिएंट्स को कूट लिया था अब हम उसको पानी में डाल देंगे और उसे अच्छी तरह से 5 से 10 मिनट के लिए पकाएंगे। जब पानी की मिकदार अच्छी तरह से कम यानी कि पानी आधा बच जाएगा तो हमने इसको फिर उतार लेना है और इसको हमने पीना है। अब आपने इसमें गुड़ ऐड करना है। गुड़ आपने हस्बे ज़ायका लेना है। अगर आप ज़्यादा मीठा पसंद करते हैं तो आपने इसके अंदर गुड़ की क्वांटिटी को थोड़ा-सा ज़्यादा कर लेना है। अगर आप हल्का पसंद करते हैं तो आपने गुड़ की क्वांटिटी को थोड़ा कम कर देना है। इट्स अप टू यू। हाँ जी फ्रेंड्स, आज की हमारी जो रेमेडी है टोटल इफ़ेक्टेड है और आप इसे बच्चों को बड़ों को भी पिला सकते हैं। आप इस कहवे को सर्दियों में लाजमी ट्राई कीजिएगा और मेरे इस रेमेडी को आपने ट्राई करने के बाद मुझे लाजमी कमेंट में बताना है कि आपको आज की हमारी ये पावरफुल रेमेडी जो है वो कैसी लगी है। क्योंकि आजकल जैसा कि मौसम है ना तकरीबन तमाम लोगों को जो है ना इन्फेक्शन लाजमी होता है, नज़ला ज़ुकाम खांसी बलगम ये तमाम शिकायत जो है ना आजकल के लोगों को लाजमी होती हैं। ख़ास तौर पर अक्टूबर नवंबर का जो मौसम होता है ना चेंज होता हुआ मौसम, सर्द हवाएं खुश्क हवाएं ये जो होती हैं ना हमारे गले को ख़राब कर देती हैं। तो ये बेस्ट रेमेडी है। आप बजाय इसके कि मेडिसिन यूज़ करें क्योंकि खांसी जो होती है ना जाती तो अपने टाइम पे है। आप जितनी भी मेडिसिन यूज़ करें आपको उसका कोई फ़ायदा नहीं होता बल्कि उससे हमारी बॉडी में जो है ना खुश्की होने लगती है और उसकी वजह से चिड़चिड़ापन और नींद में कमी आने लगती है। तो आप इस
रेसिपी को घर पे लाज़मी ट्राई करें और फिर मुझे लाज़मी बताएं कि आपको हमारी ये जो रेसिपी है ना कैसी लगी है। इसमें हमने कोई आर्टिफिशियल फ्लेवर या फिर कोई ऐसी चीज़ इस्तेमाल नहीं की जो आपकी सेहत को नुकसान पहुंचाए। फिर इंशाल्लाह मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।